कहते हैं जब मौसम बदलते हैं तो कवियों के मन भी मौसम के अनुसार बदलते हैं। जब ग्रीष्म ऋतु आती है तो कवियों का मन भी थोड़ा मायूस हो जाता है, अलग तरह की कविताएं लिखने लग जाता है। लेकिन जहां मौसम फाग का हो, जहां महीना फाग का हो, तो कवियों के मन में भी भिन्न भिन्न तरीके की, भिन्न भिन्न तरह की कविताएं, रंगीन रंगों से भरी हुई कविताएं उभरती हैं। तो आज हम उसी कविताओं के महोत्सव को, उसी रंगों के महोत्सव को आज हम इन कविताओं के जरिए आज हम यहाँ पर खेलने आए हैं। उस रंगों की होली को आज हम खेलने आए हैं। तो सबसे पहले तो मैं मंच पर उपस्थित सभी कविगणों का, मेरे सभी सहपाठियों का, सभी का मैं अभिनंदन करती हूँ। सभी को आमंत्रित करना चाहूंगी, और आदरणीय लता जी, जिनका तहे दिल से बहुत बहुत आभार कि जिन्होंने सोचा कि हमें इस रंगों महोत्सव पर एक कार्यक्रम रखना चाहिए। तो उनका तहे दिल से आभार, और उनको आमंत्रित करना चाहूंगी। और इसके साथ ही, क्योंकि सबको कवियों का एक हमारी प्रथा है कि हम बिना, हमें जिस माँ सरस्वती की कृपा से हमें ये भावना मिली है, हमें भाव मिले हैं कि हम अपनी कविताओं को, अपने भावों को हम कुछ लिख सकें, किसी कुछ शब्दों के जरिए। तो सबसे पहले हम नमस्कार करते हुए, उनका आशीर्वाद लेते हुए अपने कार्यक्रम की शुरुआत करें। तो मैं सबसे पहले आदरणीय शोभा पाठक जी को आमंत्रित करना चाहूंगी कि माँ सरस्वती पर एक सुंदर गीत प्रस्तुत करें। उसके बाद हम अपने कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। शोभा पाठक जी। मंच को नमन करती हूँ। आज बहुत ही सुंदर मंच सजाया है लता मैम ने। होली के रंग और लता नवल के संग बहुत ही बढ़िया हमारे मंच का आज बहुत दिनों के बाद कार्यक्रम हो रहा है। सभी को बहुत बहुत बधाई दे रही हूँ कि होली की शुभकामनाएं। वुमेन्स डे भी है तो सभी को, हम सारी महिलाओं को वुमेन्स डे की भी बहुत बहुत बधाइयाँ। और सभी बहुत सुंदर, बहुत प्यारे लग रहे हैं। सभी को मैं, लता मैडम को, इंदु दीदी को, सभी को प्रणाम करती हूँ। मेरी सभी सहपाठी बहनों को नमस्कार करती हूँ। और जैसा कि बिल्कुल सही कहा है कि हम सबसे पहले सर्वप्रथम माँ वागेश्वरी को याद करते हैं, माँ सरस्वती की वंदना करते हैं। तो मैं उनको एक गीत लिखा है वो समर्पित करती हूँ। वरदे वीणा वादिनी वरदे, वरदे वीणा वादिनी वरदे, हम बच्चे हैं तू वरदे, हम बच्चे हैं तू वरदे, वरदे वीणा वादिनी वरदे, वरदे वीणा वादिनी वरदे, नवगीत नवलय ताल छंद वरदे, नवगीत नवलय ताल छंद वरदे, मधुर कंठ और अलंकार वरदे, मधुर कंठ और अलंकार वरदे, वरदे वीणा वादिनी वरदे, वरदे वीणा वादिनी वरदे, विद्यादायिनी ज्ञान प्रकाश भरे, विद्या प्रदायिनी ज्ञान प्रकाश भरे, मोह माया ज्ञानता का, मोह माया ज्ञानता का नाश करे, वरदे वीणा वादिनी वरदे, वरदे वीणा वादिनी वरदे, जनहितकारी सुखकारी वरदे, जनहितकारी सुखकारी वरदे, भाव भक्ति हम करे तेरा,
शक्ति दे, वर दे वीणा वादिनी वर दे वीणा वादिनी वर दे, हम बच्चे हैं तू वर दे, हम बच्चे हैं तू वर दे वीणा वादिनी। मंच को नमन करती हूँ। बहुत सुंदर आपने माँ बागेश्वरी को ध्यान में रखते हुए उनका हम सबको आज आपकी कविता के माध्यम से, आपके गीत के माध्यम से हमें आशीर्वाद मिला। बहुत बहुत आभार और बहुत सुंदर आपने इसको निभाया शोभा जी। अब क्योंकि कार्यक्रम की संचालिका का जो भार है लता जी ने मुझे दिया है, तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं इस कार्यक्रम को अब आगे बढ़ाऊं और यदि कोई त्रुटि हो तो क्षमा कर दीजिएगा मुझे। और कहते हैं कि फागुन एक ऐसी खूबसूरत ऋतु है जिसमें प्रकृति के साथ मन में भी उल्लास छाने लगता है, और आज इसी उल्लास को हम बड़े उत्साह से मनाते हुए कविताओं के रंग लता नवल के संग उनके मंच से आज हम इन रंगों के त्योहारों को कविताओं के जरिए मनाते हुए मैं सबसे पहले आमंत्रित करना चाहूंगी श्रीमती इंदु दीवान जी को कि वो आए और अपनी होली पर एक खूबसूरत कविता हमें सुनाए। इंदु इंदु दीवान जी। सबसे पहले एलबी साउंड मंच को नमन है, मंच संचालिका को नमन है, मंच बनाने वालों को नमन है। आज होली का त्योहार पे हम लोग अपनी कविताएं सुनाने के लिए यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं। मेरे को एक बात ये कहना है कि होलिका का त्योहार, जैसे हम लोग सब जानते हैं कि होलिका जल गई और प्रहलाद बच गया। होलिका में हम कुछ कुछ जलाते हैं, कुछ कुछ डालते हैं। उसका प्रतीक क्या है? बहुत सारी चीजें हैं। उसी के लिए पर आज मैंने अपनी एक कविता लिखी है कि जैसे हमारे अंदर में भी नेगेटिव विचार होते हैं, उन नेगेटिव विचारों को भी इन होली के माहौल में एक जिसको हम कामोत्सव भी कहते हैं, मदनोत्सव भी कहते हैं, इसमें हम अपने मन के विचारों को कैसे होलिका की अग्नि में दहन करें, उसके लिए मेरी एक कविता है। फागुन की पूनम पर मेरा मुझसे वादा है, फागुन की पूनम पर मेरा मुझसे वादा है, ये मैंने ठाना है, ये मैंने ठाना है। फागुन की पूनम पर मेरा मुझसे वादा है, ये मैंने ठाना है। वैमनस्य नकारात्मकता की होलिका अग्नि में दगदाना है, वैमनस्य नकारात्मकता को होलिका की अग्नि में दगदाना है। दूषित शब्दों से किनारा करना है, दूषित शब्दों से किनारा करना है। अब सौहार्द को ही पनपाना है, अब सौहार्द को ही पनपाना है। फागुन की पूनम पर मेरा मुझसे वादा है, फागुन की पूनम पर मेरा मुझसे वादा है। राग द्वेष मोह के शहतीरों से, राग द्वेष मोह के शहतीरों से होलिका की सेज को सजाना है, राग द्वेष मोह के शहतीरों से होलिका की सेज को सजाना है। उत्तम विचारों की अग्निशिखा से, उत्तम विचारों की अग्निशिखा से उस सेज को जलाना है, उत्तम विचारों की अग्निशिखा से उस सेज को जलाना है। फागुन की पूनम पर मेरा मुझसे वादा है, फागुन की पूनम पर मेरा मुझसे वादा है, ये आज मैंने ठाना है। टेसु पलाश हर सिंगार केसर के रंगों से रंगना और रंगाना है, टेसु पलाश हर सिंगार के फूलों से खुद भी रंगना है, सबको रंगाना है। प्रेम मोहब्बत के अमिट रंगों से, प्रेम मोहब्बत के अमिट रंगों से सारे जग को नहलाना है, प्रेम मोहब्बत के अमिट रंगों से सारे जग को नहलाना है। फागुन की पूनम पर मेरा मुझसे वादा है, फागुन की पूनम पर मेरा मुझसे वादा है, ये आज मैंने ठाना है। प्यार भाईचारे के अबीर गुलाल से, प्यार भाईचारे के अबीर गुलाल से वातावरण को सजाना है, प्यार भाईचारे के अबीर गुलाल से वातावरण को सजाना है। नव निर्माण के पौधों से घर की बगिया को महकाना है, नव निर्माण के पौधों से घर की बगिया को महकाना है। फागुन की पूनम पर ये आज, ये मेरा मुझसे वादा है, ये आज मैंने ठाना है। नमस्कार। इतना ही। बहुत सुंदर इंदु जी, आपने सफेद रंग भी शांति का प्रतीक कि सब देश में शांति रहे और सब मिलजुल कर रहे भाईचारे से, और यही हम सब का भी प्रण लेते हैं कि होली में सारी बुराइयां जलाते जाएं। हर साल जो एक साल जो गलती हो गई उसे हम सब भूल जाएं,
और आगे से जो नए रिश्ते हैं या जो भी चीजें हैं उनको नए सिरे से शुरू करें। जी मंजू जी। जी, बहुत खूबसूरत। बाकी आपने ना केवल अपने घर के लिए और पूरे समाज के लिए जो एक सकारात्मक सोच अपने इस होली की कविता के जरिए रखी है, हम सभी की यही आशाएं हैं कि ये बाकी सब लोग जुलकर नफरत को जलाते हुए आगे प्रेम भाव से बढ़ते हुए इस होली के त्योहार को, ना कि केवल होली के त्योहार को, अपने प्रेम भाव से जीवन को व्यतीत करें और एक सुंदर समाज बनाएं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद मंजू जी, मुझे आमंत्रित करने के लिए। मंच पर उपस्थित सभी रंग बिरंगे लोगों को बहुत ही सुंदर मंच सजा हुआ है। इस मंच को नमन, सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आदरणीय लता भाभी जी को मेरा ससम्मान नमस्कार। अपनी छोटी सी कविता के साथ प्रस्तुत हूँ। होली का जैसे त्योहार मुझे बड़ा पसंद है, क्योंकि इस त्योहार पे वो कहावत चरितार्थ हो जाती है कि हींग लगे ना फिटकरी और रंग चोखो आए। यानी बहुत ज्यादा कुछ तैयारियां नहीं करनी पड़ती, लेकिन सबसे ज्यादा मजा एक होली के त्योहार पे ही आता है। बहुत ही खूबसूरत त्योहार है, इसीलिए इन्हीं को मैंने पंक्तिबद्ध किया है अपनी कविता में। प्रस्तुत है मेरी कविता। होली का त्योहार मुझे तो बड़ा पसंद है। होली का त्योहार मुझे बड़ा पसंद है। इसकी पूरी तैयारी बस बाल्टी भर पानी और थोड़ा सा रंग है, इसीलिए मुझे होली का त्योहार बड़ा पसंद है। ना सफाई का झंझट, ना सजावट की तैयारी, बस ले लो गुलाल और भर लो पिचकारी। ना कपड़ों की खरीदारी, ना गहनों की दरकार, कुछ भी पहन लो और हो जाओ तैयार। पुराने कपड़ों में भी जमती है महफिल और होता हुड़दंग है। पुराने कपड़ों में भी जमती है महफिल और होता हुड़दंग है, इसीलिए मुझे होली का त्योहार बड़ा पसंद है। इसकी पूरी तैयारी बस 4 गुंजिया और थोड़ा सा रंग है, इसीलिए मुझे होली का त्योहार बड़ा पसंद है। हर त्योहार में सजनी करती है अपनी मांगे, साजन जोड़े हिसाब और सोचे कैसे टालें। हर त्योहार में सजनी करती है अपनी मांगे और साजन जोड़े हिसाब या सोचे कैसे टालें। होली पे ना होती जेवें किसी की खाली, होली पे ना होती जेवें किसी की खाली, जम जाता है विशेष रंग, आ जाए जो घर में साली। जम जाता है विशेष रंग यदि आ जाए घर में साली। वैसे तो भाभी माँ जैसी होती है, लेकिन होली पे देवर भाभी का भी अनोखा संबंध है, इसीलिए मुझे होली का त्योहार बड़ा पसंद है। इसकी पूरी तैयारी थोड़ी सी ठंडाई और दोस्तों का संग है, इसीलिए मुझे होली का त्योहार बड़ा पसंद है। प्रेमी और प्रेमिका हर त्योहार पे तरसे, मुश्किल है मिलन ये सोच के नैना बरसे। कैसे हम संग में खुशी के दीप जलाएं, कैसे संग में पटाखे चलाएं, कैसे क्रिसमस पर एक दूसरे को केक खिलाएं, कैसे संक्रांति पे संग में पतंग उड़ाएं, या कैसे एक दूसरे को ईद पर गले लगाएं। लेकिन होली बड़ी जबरदस्त है, होली बड़ी जबरदस्त है। बिंदास मिलने जाओ, बिंदास मिलने जाओ, संग होली खेलो और गालों पे रंग लगाओ। कोई नहीं पूछेगा तुझसे कि कौन मिलने आया, किसने तुम्हारे गालों पे इतना रंग लगाया। होली पर प्रेमियों के दिल में एक विशेष उमंग है, इसीलिए मुझे होली का त्योहार बड़ा पसंद है। इसीलिए मुझे होली का त्योहार बड़ा पसंद है। इसकी पूरी तैयारी बस प्रेमियों का संग और थोड़ा सा रंग है, इसीलिए मुझे होली का त्योहार बड़ा पसंद है। धन्यवाद, धन्यवाद। अभी अंकिता जी कविता सुनाइए अपनी। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आदरणीय लता मैम को बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने मुझे इसके लिए आमंत्रित किया। आप सभी दिग्गजों के सामने मैं अपनी छोटी सी कविता लेकर प्रस्तुत हुई हूँ। बहुत छोटी सी है और इनफैक्ट मैंने बहुत ही कम टाइम में लिखी है, क्योंकि आप सभी जानते हैं बच्चों के एग्जाम है, तो अगर कुछ त्रुटि होगी तो प्लीज मुझे माफ कीजिएगा। नहीं नहीं, आप बहुत अच्छा लिखती हैं, सुनाइए। थैंक यू मैम। मेरी कविता का शीर्षक मैंने दिया है पहले मैं रंग लगाऊंगी। जी। हर बार होता है ये कि पहले कौन रंग लगाएगा, या पति पत्नी में या किसी में भी
कौन कलर करेगा पहले, तो मैंने इसी बात को ध्यान में रखते हुए अपनी ये कविता लिखी है, आप लोगों के सामने प्रस्तुत करती हूँ। होली के कुछ दिन पहले से मैंने ये प्लान बनाया था, होली के कुछ दिन पहले से मैंने ये प्लान बनाया था, सबसे पहले इनको मैं रंग लगाऊं, ये ख्याल जहन में आया था। चित्रकारी चेहरे पे मैं इनके खूब दिखाऊंगी, चित्रकारी चेहरे पे इनके मैं खूब दिखाऊंगी, जब ये सोकर उठ जाएंगे मैं सामने खड़ी इतराऊंगी। जी, बहुत सुंदर। सोकर उठ जाएंगे मैं सामने खड़ी इतराऊंगी। ये सब सोच के मेरा मन जाने कितना हर्षाया था, होली के कुछ दिन पहले से मैंने ये प्लान बनाया था। तैयारी कर ली थी सारी, मैंने अपनी तरफ से पूरी तैयारी की, तो तैयारी कर ली थी सारी, अब आई होली की बारी। तैयारी कर ली थी सारी, अब आई होली की बारी। सुबह से होली खेलूंगी, इस चक्कर में रात न सोई, मन मयूर सा नाच रहा था, खिल उठी थी मन की क्यारी। गुजिया और पकवान भी मैंने खूब बनाया था, गुजिया और पकवान भी मैंने खूब बनाया था, होली के कुछ दिन पहले से ही मैंने ये प्लान बनाया था। अब मेरी तैयारी कैसी रही इनको रंग लगाने की पहले वो सुनिए। जी, रंग छुपाया मैंने अपनी तकिए के नीचे, रंग गुलाल छुपाया मैंने अपने तकिए के नीचे, बाल्टी और पिचकारी भी रखा था पलंग के पीछे। रंग गुलाल छुपाया मैंने अपने तकिए के नीचे, बाल्टी और पिचकारी भी रखा था पलंग के पीछे। सोचा सुबह उठाएंगे ये तो, सोचा सुबह उठेंगे ये तो मजा इन्हें चखाऊंगी, सोचा सुबह उठेंगे ये तो मजा इन्हें चखाऊंगी, इस बार इनसे पहले मैं इनको रंग लगाऊंगी। सुबह उठी तो देखा मैंने लोग खड़े थे मेरे पास, सुबह उठी तो देखा मैंने लोग खड़े थे मेरे पास, मुझे देख के हंसे थे सारे, रुक गई जैसे मेरी सांस। सुबह उठी तो देखा मैंने लोग खड़े थे मेरे पास, मुझे देख के हंसे थे सारे, रुक गई जैसे मेरी सांस। रंग गुलाल मिलाकर पति देव ने, रंग गुलाल मिलाकर पति देव ने जोकर मुझे बनाया था, प्लान सारे धरे रहे, खुद को ठगा सा पाया था। वाह वाह, बहुत खूब। होली के कुछ दिन पहले से मैंने बस प्लान ही बनाया था, पति देव की चतुराई पे मन ही मन हर्षाई थी, पति देव की चतुराई पे मन ही मन हर्षाई थी, थोड़ा तो गुस्सा भी था पर फिर भी मैं मुस्काई थी। अगले साल न छोड़ूंगी ये सोच के मन भरमाया था, होली के कुछ दिन पहले से मैंने ये प्लान बनाया था। धन्यवाद। अभी आ रही है ना, अब तो देखते बहुत कब सुंदर अभी तक आती है, अंकिता जी ने कविता सुनाई, अभी बहुत सुंदर अंकिता जी ने कविता सुनाई, पति पत्नी की नोकझोंक। और होली में यही वाह। मजा है, हारने में भी अपनी ही जीत है। जी जी मंजू मैम। जी। और खासकर अगर हार अपनों से हो तो वाकई अपनी जीत है। जी मैम। जीत है, सही बात है। जी, तो अब मैं आमंत्रित स्वयं को करना चाहूंगी, तो क्योंकि अभी मैं स्वयं को आमंत्रित करना चाहूंगी इस कविता, ज्यादा वक्त मुझे भी नहीं मिला है, लेकिन एक छोटी सी कविता के माध्यम से मैं आप सभी से जुड़ना चाहूंगी। सुनेगा। आज कहते हैं ना, जैसे ब्रिज में श्री कृष्ण भगवान कैसे रंग अपनी टोली के साथ घूमते हैं, राधा को रंग लगाने के लिए, गोपियों को रंग लगाने के लिए, तो आज उसी संदर्भ में, क्योंकि श्रृंगार रस की कवित्री हूं मैं, तो मैंने एक छोटी सी कविता लिखी है, सुनिए। आज हमें तुम्हें रंग लगाना है, आज हमें तुम्हें रंग लगाना है, होली आज मनाना है, आज हमें तुम्हें रंग लगाना है, होली आज मनाना है, इनकार मत करो, इनकार मत करो रंगों को, इनकार मत करो मेरे रंगों को स्वीकार करो, आज तुम्हें रंगों से नहलाना है, मुझे होली आज मनाना है। भर के पिचकारी जो डारी, भर के पिचकारी जो डारी, भीगा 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 मौसम हुआ, भीगी मेरी साड़ी। भर के पिचकारी जो डारी, भीगा भीगा मौसम हुआ, भीगी मेरी साड़ी, तुम्हें अपने रंग में रंगवाना है, आज हमें होली मनाना है, तुम्हें अपने रंग में रंगवाना है, आज हमें होली मनाना है। दुनिया से, दुनिया की सारी नफरत को दिल से मिटाना है, दुनिया की सारी नफरत को
दिल से मिटाना है, प्रेम, उल्लास, उत्साह मन में जगाना है। आज हमें होली मनाना है, आज हमें होली मनाना है। एक छोटी सी कविता थी जो मैंने प्रस्तुत की। उम्मीद करती हूँ आप सभी को पसंद आई होगी, क्योंकि एक संचालिका का भार था तो मेरे पास और कुछ बहुत कुछ मुझे लिखना था। तो उम्मीद करती हूँ आप सभी को पसंद आई मेरी कविता। बहुत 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 सुंदर कविता मंजू जी आपने सुनाई। और संचालन तो आपका शुक्रिया। शानदार, जो बोलने की बात है बहुत बढ़िया संचालन कर रही हैं आप। बहुत बहुत आभार आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। तो आइए कार्यक्रम को अब आगे बढ़ाते हैं। मैं आमंत्रित करना चाहूंगी आदरणीय शोभा जी को, जिन्होंने एक सरस्वती वंदना से हमारे कार्यक्रम की शुरुआत की। तो अब मैं उन्हें बुलाना चाहूंगी एक सुंदर सी होली पर कविता सुनाने के लिए। उसके बाद हम हमारे जो संस्थापिका है लता जी, तो अब कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। मेरी आवाज तो आ रही है ना सबको? हाँ हाँ आ रही है, सुनाई। जी मैम, आपकी जी, आवाज अब बिल्कुल। ऐसा ही जी ऐसा माध्यम हो गया कि डर लगता है कि कहीं पता नहीं हम बोले जा रहे हो और आगे आवाज ना पहुंच रही हो। अब कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और मैं उन श्रेष्ठ कवित्री को मैं आज आमंत्रित करूंगी इस मंच पर, जिनका ये मंच है और जिन्होंने अपनी कविताओं से न जाने कितने ही रंग, सब न केवल एक लेखिका, एक कवित्री के माध्यम से किसी पृष्ठ पर भरे हैं, बल्कि लोगों के मन में भी भरे हैं। और वो एक समाज सेविका भी है और वो किसी परिचय की आज मोहताज नहीं है। तो एक ऐसी श्रेष्ठ कवित्री जो बहुत ही सरल और सहज स्वभाव की है, आज मैं उन्हें आमंत्रित करना चाहूंगी। लेकिन कुछ दो पंक्ति उनके लिए, उनको आमंत्रित करने से पहले। निकल पड़ी मृद मस्त ये टोली, निकल पड़ी मृद मस्त ये टोली, सबकी जुबां पर एक ही बोली। निकल पड़ी मृद मस्त ये टोली, सबकी जुबां पर एक ही बोली। आओ मिलकर खेले हम लता नवल के साथ ये होली। आओ मिलकर खेले हम लता नवल के साथ ये होली। तो आइए लता जी, आपको हम आमंत्रित करते हैं और अपनी कविता हम सुनाएंगे जी। बहुत बहुत धन्यवाद मंजू जी, और सभी की कविताएं बहुत अच्छी थी। तो मैं अपनी एक कविता सुनाती हूँ और एक छोटा सा एक संदेश भी देना चाहती हूँ सबको, कि होली हम जरूर खेलें, रंग लगाएं, गुलाल लगाएं, पर थोड़ा पानी भी बचाएं। उस पर 4 लाइनें बोलकर फिर मैं अपनी कविता सुनाती हूँ कि पानी बहुत है सुंदर। अनमोल, पानी है अनमोल, होली पर गुलाल लगाना, फूल बरसाना, नाचना गाना, मौज मनाना, रंग लगाना, पर पानी मत बहाना, पर पानी मत बहाना। बूंद बूंद को तरस जाएंगे गर हम पानी नहीं बचाएंगे। दिल्ली हरियाणा पंजाब में चल रही खींचातानी, सबको ही चाहिए पानी। बिन पानी कैसे जिंदा रह पाएंगे, जल बिन मछली की तरह तड़प कर रह जाएंगे। पानी है अनमोल, इसे बचाइए। अब मैं एक छोटी सी कविता। बहुत सुंदर, बहुत खूबसूरत। कि होली के रंग कान्हा के संग, होली के रंग कान्हा के संग, होली खेले आंगन में, मस्ती छाई फागुन में। हो रहा चारों ओर हंगामा, गजब हो गया रामा रामा। गोपियां संग राधा चुपके से रंग लगा गई, गोपियों संग राधा चुपके से रंग लगा गई। देखो कान्हा को कैसे ठगा गई, रंग बिरंगा आसमां कर गई। चुपके से कान्हा ने पकड़ी कलाई, चुपके से कान्हा ने पकड़ी कलाई। राधा भरी भीड़ में लजाई, मौका है होली का क्यों शर्माई। आज तो जी भर रंग लगाई, आ गई मेरे सखाओं की टोली, आ गई मेरे सखाओं की टोली। सब खेलेंगे मिलकर होली, सबकी नीयत में लगता है खोट। आ गए सब लेकर होली की ओट, होली का रंग सबके संग। बहुत बहुत धन्यवाद सभी वाह, का, किसी को बहुत अच्छी रचनाएं सुनाई। जी मंजू जी, बहुत बढ़िया। बहुत अभी खूबसूरत लता जी, बहुत ही खूबसूरत। और आपका जो
संदेश था कि पानी बचाना है। वाकई आजकल ये जो पानी की समस्या हमारे पूरे देश में, मुझे लगता है आने वाली पीढ़ी को ये समस्या वाकई झेलनी पड़ेगी यदि हमने आज से सावधानी नहीं बरती और पानी हमने नहीं बचाया। तो आपने अपने जो कविता के माध्यम से जो एक सामाजिक संदेश दिया है, वाकई इससे लोगों को प्रेरणा मिलनी चाहिए और सबको पानी की तरफ ध्यान देना चाहिए। और बहुत खूबसूरत कविता आपकी, हमेशा से ही सदैव रंगों से भरी, आपके उन्माद भरी कविता। शुक्रिया लता जी, बहुत शुक्रिया। जी जी, और बहुत बहुत अब मैं धन्यवाद। शोभा जी से निवेदन करना चाहूंगी, यदि तो मैं सतरंगी होली लेकर आई हूँ। आवाज आ रही है? हाँ हाँ जी जी बिल्कुल आवाज आ रही, जी सुनाए। सभी रंगों का रास है होली, मन का उल्लास है होली, जीवन में खुशियां भर दे वो साज है होली, बस इसीलिए खास है होली। लाल गुलाबी रंगों से झूम रहा संसार, लाल गुलाबी रंग से झूम रहा संसार, सूरज की किरणें खुशियां लेकर आई है बाहर। चांद चांदनी अपने लेकर लाया है प्यार, आओ मिलकर मनाए होली का त्योहार, होली का त्योहार, होली का त्योहार। राधा के संग खेले है कान्हा, राधा के संग खेले है कान्हा, प्यार बरसाए है कान्हा, राधा के संग खेले है कान्हा, प्यार बरसाए है कान्हा। ना कोई जात ना कोई पात ना कोई बोली ना कोई, रंगों की सौगात लेकर आई है होली, लेकर आई है होली। होली है, होली है, होली है।